गाइस वेलकम बैक टू माही अंशिका व्लॉग। सो गाइस आज मैं एक मज़ेदार चीज़ जो है, मैं पियानो के ऊपर हूँ ना 3 ट्विंस या फिर 3 साउंड्स आपको बताऊंगी और आपको गेस करने की वो कौन सी है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस अगर आपको कुछ भी अजीब लगे, मतलब मेरे को थोड़ा बहुत ही आता है ना, तो मुझे माफ़ कीजिएगा। फर्स्ट साउंड, और आप कमेंट सेक्शन में इसके आंसर लिखिएगा। फर्स्ट साउंड, गाइस इतना ही आता है फर्स्ट साउंड। सेकंड साउंड, और यूट्यूब पे से चीट मत कीजिएगा। गाइस सेकंड साउंड भी इतनी आती है। अब पढ़ते हैं थर्ड साउंड की तरफ। गाइस फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड तो बहुत ईजी है, पर आप थर्ड नहीं समझ पाएंगे। गाइस मैंने आपको तीनों साउंड बता दिए, आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में नीचे लिख दीजिएगा। सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाय।